नहाने वाले साबुन के हिरान कुन इस्तेमाल जिससे आप हज़ारों की बचत कर सकते हैं। आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आज की वीडियो में ऐसी टिप्स और ऐसे आइडियाज़ मैं आपके साथ शेयर करूंगी जो औरतों को पता होना बहुत ही ज़रूरी है, ताकि आपके पैसे की भी बचत हो और टाइम की भी बचत हो। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो फुल वॉच करें। बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं हूँ शुमाइला मोगल। चलते हैं आज की पहली टिप की तरफ। ये टिप मेरी जिप लॉक बैग से रिलेटेड है। इससे आप फ्री में पाउच बना सकते हैं। आपने क्या करना है, आपने जिप लॉक बैग ले लेना है और इस तरह से इसको फोल्ड कर लेना है। आपके पास छोटा हो या बड़ा दोनों ही चल जाएंगे। तो जिस तरह से मैंने फोल्ड किया है आप भी इस तरीके से फोल्ड कर लीजिएगा। आपने इसको अंदर वाली साइड पे फोल्ड कर लेना है और किसी भी चीज़ की मदद से इसको प्रेस कर लेंगे, इसको सीधा कर लेंगे। ये इतना ज़बरदस्त पाउच है जो फ्री में आपका बन जाएगा, जो बाज़ार से लाने की बिल्कुल भी आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसको आप स्कूल के लिए बच्चों को दे सकते हैं, ज्योमेट्री के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें आपकी बहुत सारी चीज़ें आ सकती हैं। आपने इसको छुरी की मदद से बंद कर लेना है। तो कोई भी चीज़ आप गर्म कर लें और नीचे से अच्छी तरह से बंद कर लें। तो यहाँ पे मैंने छुरी की मदद से अच्छे तरीके से इसे बंद कर लिया है। आपके पास 3 पॉकेट बन के आ चुकी हैं। बाजार से जो हम पाउच लाते हैं वो बहुत ही महंगे होते हैं। ये बहुत ही ज़बरदस्त पाउच बन जाएगा जिसके अंदर आपकी काफ़ी चीज़ें आराम से आ जाएंगी और ये आपका फ्री में ऑर्गेनाइज बन जाएगा। अगर आप कहीं जा रहे हों तो इसमें काफ़ी चीज़ें आप रख सकते हैं। अगर आपके पास पाउच ना हो तो आप इसे बहुत ही आराम से अपने इस्तेमाल में ला सकते हैं। तो इसके अंदर आप अपना मेकअप भी रख सकते हैं, अपने बच्चों को दे सकते हैं कॉलेज या स्कूल के लिए। बच्चे लेके जा सकते हैं। ज्योमेट्री के तौर पर सफ़र करते वक्त ब्रश वगैरह या फिर ज्वेलरी वगैरह इसके अंदर रख सकते हैं। ये बहुत ही आपके काम आएगा। तो आप देख सकते हैं मैंने कितनी आसानी से अंदर चीज़ें रख ली हैं। ये बाहर से बंद हो जाएगा, बिल्कुल लॉक हो जाएगा। इसमें से कोई भी चीज़ बाहर नहीं निकलेगी। इसको आप आराम से अपने पर्स में, बैग में आप रख सकते हैं। बहुत ही आपके काम आएगा। उम्मीद करती हूँ ये टिप आपको पसंद आई होगी। चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप मेरी सब्जियों से रिलेटेड है। अक्सर औरतें जो घर के काम भी करती हैं और साथ साथ जॉब भी करती हैं, बहुत ही ज़बरदस्त टिप है इनके लिए। तो ये टिप आपके बहुत ही काम आने वाली है। इस टिप की वजह से आपकी सब्जियां फ्रिज में 1 हफ्ता भी पड़ी रहेंगी तब भी सब्जियां ख़राब नहीं होंगी। आपने छुरी की मदद से शॉपर के ऊपर कट लगा देने हैं। आपकी सब्जियां कभी भी ख़राब नहीं होंगी, क्योंकि कट लगाने की वजह से शॉपर से नमी जो है वो बाहर निकल जाएगी। तो इस तरह से आप अपनी सब्जियों की हिफाजत कर सकते हैं। आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने सब्जियों के ऊपर जो है शॉपर के ऊपर इस तरीके से कट लगा लिए हैं। तो मुझे उम्मीद है ये टिप आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और सब्सक्राइब भी कर दें अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप मेरी सेफ्टी पिन से रिलेटेड है। अक्सर सेफ्टी पिन को जंक लग जाता है, खास तौर पर मानसून के मौसम में जब जंक लग जाता है तो दुपट्टा भी ख़राब हो जाता है, आपका दुपट्टा फट जाता है। तो आपने क्या करना है, आपने एक सिंपल सा काम कर लेना है। आपने कोई भी साबुन ले लेना है। जितनी भी सेफ्टी पिन आपके घर में मौजूद हो आप इनको साबुन पे लगा दें। साबुन में लगाने की वजह से सेफ्टी पिन के ऊपर कभी भी जंक नहीं लगेगा और सेफ्टी पिन आपकी शार्प भी हो जाएगी। अगर आपके पास भी सेफ्टी पिन है और इनके ऊपर जंक लगा हुआ है तो आप भी साबुन पे लगा दिया करें, कुछ देर तक रहने दें, सेफ्टी पिन आपकी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको दुपट्टे के ऊपर मैं लगा के भी दिखाऊंगी। आप देख सकते हैं शिफॉन का दुपट्टा है, उसके ऊपर मैं सेफ्टी पिन लगा रही हूँ तो कितने आराम से लग रही है। साबुन की वजह से सेफ्टी पिन आपकी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगर जंक लग जाए तो सेफ्टी पिन आपके दुपट्टे को फाड़ देती है। तो इस तरीके से आपकी सेफ्टी पिन जो है वो ठीक होना बहुत ही ज़रूरी है। उम्मीद है ये टिप आपको पसंद आई होगी। चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप मेरी चूड़ियों से रिलेटेड है। जब हम बाज़ार से चूड़ियाँ लाते हैं और वो रंग बिरंगी होती हैं, इनके ऊपर ग्लिटर लगा हुआ होता है। जब हम इनको कहीं पहन के जाते हैं वो ग्लिटर हमारे फेस पे लग जाता है, कपड़ों पे लग जाता है। आज मैं आपको बहुत ही ज़बरदस्त इसका हल बताऊंगी। आपने ले लेना है प्रेशर कुकर और इसमें पानी डाल देंगे। गर्म पानी आपने ले लेना है। प्रेशर कुकर को सही से बंद कर देंगे। इसलिए हमने प्रेशर कुकर लिया है क्योंकि प्रेशर कुकर जो है ये अच्छे से बंद हो जाता है। मैंने सारी चूड़ियाँ इसके अंदर डाल दी हैं। हमने 10 मिनट के लिए गर्म कर लेना है। जब ये अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो इनको निकाल लेंगे। अब आपकी चूड़ियों का ग्लिटर जो है ये कभी भी नहीं उतरेगा। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त टिप है, आपने ज़रूर फॉलो करनी है। अब आपकी चूड़ियों का ग्लिटर पक्का हो चुका है। आप जहां मर्ज़ी रखें आपकी चूड़ियां सेव रहेंगी, बिल्कुल ख़राब नहीं होंगी। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने चूड़ियां जो हैं वो निकाल ली हैं। मुझे उम्मीद है ये टिप आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और फ्रेंड एंड फैमिली के साथ शेयर भी कर दें और बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक टाइम से पहुँच सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।